आसतु बुलीजा मिनी तिब्बत ओडिशा। प्रथम आम पहुंचू तप्तपानी जो भाई मैंने माटी तलू गरम पानी बाहर से आम बाहर जिरांग अभिमुखे रास्ता भाई बहुत सुंदर था। पहुंचल आम जिरांग पद्म संभव महाविहार। एठी 10 टंका टिकेट काटिकी बाइक पार्किंग बाइक रखी पहुंची जाइलु भितर 5 टंका टिकेट काटी। एठी आम देखिलु जिरांग बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री जोड़ा कि आसुची भाई मैंने गजपति जिले में। यहाँ भाई मैंने बहुत सुंदर था। एठी भाई मैंने बुद्धिस्ट पिला माने पाठ पढ़ापढ़ी करती। एठी किसी समय रहिला परे आम पुणी बाहरी पड़ू से आगे थी आउ गोटे मोनेस्ट्री देखा। एगुड़ाक कौन आम जापारूनी कि चक्र समस्ते बुलूवा देखी यही चक्र को आम भी टे बुले देलु। जना ना यहाँ कौन कहुए जदि आप जानते कमेंट माध्यम निश्चय जनइबे। तापर आम बाहर पड़ू भाई मैंने खसड़ा जलप्रपात अभिमुखे। खसड़ा जलप्रपात भाई मैंने पानी पूरा जोरसोर चलता। आम भाई पोल देकी आगरे पहुंची जाइलु। एठू टिके आगु गला पर देखिलु भाई लोक मैंने पूरा अलिया करके रखुଛନ୍ତି खसड़ा जलप्रपात। देखिलु झरणा थिला बहुत सुंदर। किसी समय अतिबाहित करे आम बाहर पड़ू।